दोस्तों हम वांगतू आ गए हैं। वांगतू, ये है वांगतू, स्पीति वैली के रास्ते में पड़ता है। देखिए नदी जा रही है। ये नदी का नाम क्या है भैया? सतलुज है क्या ये? हाँ, ये सतलुज नदी है। इसके हम साथ साथ चल रहे थे लगातार। ये देखिए पहाड़ों पे बहुत ज़बरदस्त बारिश हो रही है, इसलिए ऐसा दिख रहा है आपको। और अभी हम सावधानी पूर्वक यहाँ पहुँच गए हैं। देख सकते हैं ये अभी एक अंडर कंस्ट्रक्शन होटल है। बहुत बहुत अच्छा है, लोकेशन बहुत अच्छी है इसकी, और हवा बहुत प्यारी चल रही है। 7 मई है, पहाड़ों पर तो आनंद ही आनंद है। हम हालांकि नहीं पहुंच पाए अपने स्पीति वैली तक, लेकिन जहाँ तक भी आए बहुत मज़ा आया। देखिए कितना विहंगम दृश्य है, ऐसा मैंने अपनी आंखों से कभी देखा नहीं। मतलब मैं सोचा था कि एक बार मैं मानसून में आऊँगा पहाड़ों पे, अगर मेरी किस्मत रही तो। मानसून में नहीं आया, समर में आया, लेकिन मानसून का मज़ा मिल गया मुझे। देखिए तो पूरी बारिश तो दिख रही सामने, हम उसको क्रॉस करके बच के आए हैं बाइक से। अब यहाँ रुकना पड़ेगा हमें, इसके आगे जा नहीं पाएंगे। जब तक बारिश बंद नहीं होती है तब तक तो भगवान ही मालिक है, तब तक ये रहना है।